नमस्कार नमस्कार, मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज यानी आर के बी और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नम्बियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। आप सब लोगों को जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम। वंदे मातरम। प्रदीप जी और मैं इस वक्त है नेशन नाउ पर, नेशन नाउ है हमेशा आपके साथ। प्रदीप जी, दी थर्ड मीटिंग ऑफ द इंडिया अलायंस इज ओवर। थर्ड मीटिंग इज ओवर, हैड इट एट द ग्रैंड हायट, वेरी वेरी क्लोज टू आवर ऑफिस। एग्जैक्टली, एंड आई होप दे हैड अ गुड टाइम। That's all that I can. They had a good time. They did have a good time. Yeah, they all had a good time, and I hope something comes out of it. And they have all said that they're going to, you know, at least start working on candidates as soon as possible. That's easier said than done. But what with the special session of Parliament coming up very, very shortly on the 17th of the month and. 18th, is it the 18th of the month? 17th of the month, I think. 18th of the month. Yes, yes, yes. And everybody is speculating on one nation, one election. I don't know how that is going to play out and whether or not it is actually possible to do it. We don't know that. But he has formed a committee, sir. He has formed a committee, the Prime Minister. Yes, and Mr. Ram Kovind, former president, is the chairman of that committee. I hope something comes out of it. And I don't really know why we are going through that exercise. Very frankly speaking, because but this is something that is close to Mr. Modi's, the Prime Minister's heart. I think even when he came first time 2014, he has been telling one nation, one election. He has been continuously, intermittently talking about this issue. And as Modi's penchant to create history all the time, I think he will go with it. He will create history. Yeah, but the only problem is that there are lots and lots of problems to be considered. Like for example, a government falls into minority. What do you do? It's not as if you're not going to have midterm elections in that particular state. It is not as if a minority government will continue for the next 2.5 years or 3 years or whatever is the time left for the term of that government. Or president's rule is going to continue till that time for, you know, one nation, one election to work, which means elections will have to be held every 5 years in all assemblies and of course for the Lok Sabha. तो अगर लोकसभा की चुनाव 5 साल के बाद होने वाली है, अगर मान लीजिए स्टेट गवर्नमेंट अगर पहले गिर गई, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट, तो आप वहां पर क्या करेंगे? 2.5 के 3 साल तक क्या प्रेसिडेंट रूल रहेगा, क्या रहेगा? ऑल दीज पॉइंट्स विल हैव टू बी कंसीडर्ड। दिस पॉइंट स्पेशली जो आप लास्ट में बोले सर, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज बीजेपी हैज बीन ड्रॉपिंग गवर्नमेंट, सो दैट विल बी द फर्स्ट इन द एजेंडा कि हमने इस सरकार को गिरा दिया तो क्या करना चाहिए, इस सरकार को गिरा दिया तो क्या करना चाहिए, तो दैट विल बी आई थिंक फर्स्ट इन देयर माइंड्स अबाउट दैट्स राइट। सो व्हाट डू यू डू एट दैट टाइम? आई मीन अब चलिए ठीक है, महाराष्ट्र में तो क्या हुआ कि महाराष्ट्र में सरकार बन गई, एक वैकल्पिक सरकार बन गई। अगर मान लीजिए नहीं बनती, तो अगर आपको चुनाव कराने ही पड़ जाते तो फिर क्या होता? सो देन दैट पर्टिकुलर थिंग फेल्स अनलेस यू कम अप विद समथिंग व्हिच इज रेडिकली डिफरेंट, व्हिच मींस देयर इज ओनली वन सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन ये है प्रदीप जी कि जो एंटी डिफेक्शन लॉ है उसको आप इतना मजबूत करें, इतना मजबूत करें कि कोई माइनॉरिटी में गवर्नमेंट आई ही नहीं, कि डिफेक्शन हो ही ना सके। Yeah, because yeah, all BJP governments, then there's no problem at all. Oh, otherwise you have only BJP governments all over the country. So, that's so right. Na girane ka koi takleef hai, na banane ka koi takleef hai. Election mein sab BJP. Or you have governments, like for example, say the DMK government in Tamil Nadu, or the TMC government in West Bengal, where you have such a huge majority that there is no question of the government failing. So. Something or the other. So I think sir, Mr. Modi has been working on this continuously, because bar bar if you see India ghatak jitne bhi hai, bole ki 2024 mein democracy ka khatma hai, totalitarian system aayega, autocrat. So everybody was feeling na kuch na kuch movements hai. Problem the movement, there has been movements within the government administration and machinery which people were getting some, you know, noise about. But I tell you what I think. I'll tell you what I think. I don't think Mr. Modi is going to call for an early election. If elections are going to be held in April or May, they will be held in April or May 2024. I don't think Mr. Modi will commit the same mistake as Mr. Atal Bihari Vajpayee did in 2004. Kyunki 2004 mein BJP bahut zyada confident thi ki NDA ki sarkar wapas aayegi, aur hua
जो हुआ वो आपके सामने है। डॉक्टर मनमोहन सिंह बन गए प्रधानमंत्री, और जहां पर हम सबको अपेक्षा यही थी कि अटल बिहारी वाजपेयी साहब की सरकार एक बार फिर वापस आएगी, ऐसा हुआ नहीं। सो विल मिस्टर मोदी टेक दैट रिस्क? आई डोंट नो, बट नोइंग हिम आई डोंट थिंक सो। इन एनी इवेंट, फर्स्ट ब्रिक्स, ब्रिक्स में द एंटायर कॉन्वर्जेशन वॉज ऑल अराउंड द सक्सेस ऑफ द चंद्रयान 3, देयरफॉर मिस्टर मोदी वॉज द सेंटर ऑफ अटेंशन। Tomorrow is the launch of the Aditya L1. So as and when the G20 starts, again, the focus of attention, apart from the fact that India is the chairman, of course, of the G20 for this year, the entire focus of attention will again be Mr. Modi. And that's the way it has been now for some time. Let's ask Mr. Pradeep Peshkar of the Bharatiya Janata Party, who joins us right now from Nashik. Pradeep Peshkar sahab, namaskar. नमस्कार नमस्कार जी। नमस्कार सर। जय जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाय, जय महाराष्ट्र, जय महाराष्ट्र, हर हर महादेव, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। सर, बाकी जगह तो श्रावण खत्म हो गया है, उत्तर प्रदेश में तो खत्म हो गया है, मध्य प्रदेश वगैरह वगैरह खत्म हो गया, यहाँ चल रहा है सर 15 सितंबर चल रहा है। हाँ, इसलिए आपने देखा होगा मैंने दाढ़ी भी नहीं बनवाई, ठीक है सर। तो लेकिन एक चीज तो मानना पड़ेगा कि इसरो ने चंद्रयान 3 के साथ जो कमाल करके दिखा दिया, जो चमत्कार करके दिखा दिया, आज भी सारी दुनिया हिली हुई है। और ये अभी खत्म नहीं हुआ था कि अब कल एक और अंतरिक्ष में एक और हम लोग सैटेलाइट छोड़ रहे हैं, विच इज नॉट अ सैटेलाइट बाय द वे, अगेन दैट्स फॉर आवर व्यूअर्स, विच इज नॉट अ सैटेलाइट, विच इज एक्चुअली अ लेबोरेटरी, इट्स अ स्पेस लेबोरेटरी विच इज बींग सेंट टूवर्ड्स द सन, इज गोइंग टू बी 1.5 मिलियन किलोमीटर्स अवे फ्रॉम द अर्थ एट व्हाट इज कॉल्ड द L1 पॉइंट, द लाग्रांज 1 पॉइंट और लाग्रांज 1 पॉइंट, वेयर दैट थिंग इज गोइंग टू स्टडी द मून, द आदित्य L1 विल स्टडी द मून। अमेजिंग स्टफ इज हैपनिंग। मतलब इसको क्या कहेंगे आप प्रदीप पेशकर साहब, ये तो मतलब ऑलमोस्ट चमत्कारी चीज हो रही है कि 10 दिन के अंदर अंदर एक और अंतरिक्ष में, वन मोर थिंग विच इज हैपनिंग। सर बताएं, जो मोदी जी ने पिछले 9 साल में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जो पूरी तरीके से साइंटिस्ट को हमारी छूट दी है जी, जो बजट एलोकेट किया है, और एक विजनरी प्राइम मिनिस्टर के अंडर देश क्या प्रगति कर सकता है, इसका ये उदाहरण है। पहली बात तो ये है कि हर सुख दुख में, पहले चंद्रयान 2 अगर फेल हो गया हम लोग बोलते हैं, लेकिन दुनिया की नज़र से वो फेल है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा सीख पाई हमने, और हमारे साइंटिस्टों ने चंद्रयान 3 में वो कामियाँ निकाल दी और सक्सेसफुली सॉफ्ट लैंडिंग कर दिखाया। उस वक्त भी आदरणीय मोदी जी ने खुद होके वहाँ पर गए सिवन जी का हालचाल जानने और उनको सपोर्ट देने के लिए। आज भी ऐसा ही हुआ, चंद्रयान 3 जब उतरा तो सीधा प्राइम मिनिस्टर दिल्ली न जाते हुए सीधा बेंगलुरु चले गए इसरो के लिए। सी द कमिटमेंट ऑफ आवर प्राइम मिनिस्टर इन आवर इसरो और आवर स्पेस मिशन। दुनिया विश्वगुरु बनना सिर्फ बातें नहीं होती है, ये जो स्टेप्स है इसे ही हम कहते हैं कि विश्वगुरु बनना। हम दुनिया हमें मानने लगी है कि देर इज समथिंग इन इंडियन टैलेंट। 600 करोड़ रुपए में इंडिया पे चांद पे जा सकते हैं, ये तो दुनिया सोच ही नहीं सकती। दुरुस्त बात। रशिया ने ट्राई किया 4 दिन में हम आगे निकल जाए, लेकिन कुछ हुआ कि ठीक है नहीं बन पाया। लेकिन अभी L1 पे जाने का काम तो हमें पता भी नहीं था, पूरे भारतवासी जो है उनको ये पता भी नहीं होगा कि ऐसा कुछ मिशन चल रहा है। लेकिन हम इतने खुश हैं और दुनिया भी खुश है कि अभी L1 पास जाकर हमारे सौरमंडल का और सूरज का पूरी तरीके से जो भी विज्ञान की चीज़ें हैं, जो भी आगे होने वाली घटनाएं हैं, उसका प्री डिटरमाइंड इंफॉर्मेशन हमें मिल सकती है। तो और यहाँ मैं एक चीज़ जरा सा सुधार कर दूं सर। आपने कहा चंद्रयान 2 मिशन फेल्ड, इट फेल्ड ओनली एज फार एज द मून लैंडिंग वॉज कंसर्न, के चंद्रमा के ऊपर हम लोग लैंड नहीं कर पाए, लेकिन लेकिन 80% ऑफ द मिशन वाज अ सक्सेस। अभी भी चंद्रयान 2 चंद्रमा के इर्द गिर्द घूम रहा है। इनफैक्ट राइट नाउ
अपने दर्शकों की जानकारी के लिए मैं बता दूं, भारत अकेला अनोखा एक ऐसा देश है, चलिए साउथ पोल के ऊपर लैंडिंग हुई वगैरह वो सबको पता है, कि आज हमारे 3 सैटेलाइट चंद्रमा के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, अकेला भारत है। देयर आर 3 सैटेलाइट गोइंग अराउंड द मून, चंद्रयान 1, 2 and 3, ऑल थ्री, एंड बाय द वे ऑल थ्री आर स्टिल ट्रांसमिटिंग इन्फॉर्मेशन, सारी इन्फॉर्मेशन अभी तक आ रही है। That is fantastic, absolutely fantastic. So, now the thing is, everybody expects too much from the Prime Minister. हर एक को ये लगता है कि अगर मोदी जी ने कह दिया तो हो गया। आपको लगता नहीं कि इससे बहुत ज्यादा प्रेशर होगा सरकार पे और नरेंद्र मोदी के ऊपर? प्रदीप पेशकर जी? नहीं, प्रेशर की बात नहीं है। हम लोग मैनेजमेंट में हमेशा कहते हैं, एक्शन विदाउट प्लानिंग इज ब्लंडर। ये मोदी जी जो करते हैं वो प्लानिंग से करते हैं। ही प्लान्स एवरीथिंग, हिज एवरी मिनट इज प्लान्ड एंड टोटल इकोसिस्टम इज वर्किंग इन यूनिडायरेक्शनल वे। ही डेवलपमेंट डेवलपमेंट एंड डेवलपमेंट। आप हर एक चीज़ देखिए कि कोई प्रेशर की बात नहीं है। और यह ऐसा है, देश की सेवा करनी है, देश को आगे ले जाना है, तो ये एक दिन का, दो दिन का, एक साल का काम है नहीं। तो ये हम लोग 5 साल की बात करते थे तो अपोजिशन पार्टी वाले बोलेंगे कि 5 साल की बात कर रहे हैं या 10 साल की बात कर रहे हैं। आज तो मोदी जी 2047 की बात कर रहे हैं। आज से ही 2047 का टारगेट फिक्स है कि हमें कहाँ तक पहुँचना है और आगे 2030 तक कहाँ पर जाना है। ये सारे प्लानिंग का काम है और इसके लिए पूरी भारतीय जनता पार्टी और पूरा सरकार का इकोसिस्टम काम कर रहा है। वंडरफुल। प्रदीप जी, ये जो इंडिया का बैठक हुआ आज मुंबई में, इंडिया का बैठक हुआ, दे वर क्रिटिकल अबाउट द स्पेशल पार्लियामेंट सेशन जो बुलाया है। बोले कि ये स्पेशल पार्लियामेंट सेशन स्पेशली आपने गणेश फेस्टिवल के दौरान बुलाया है, ये बीजेपी और मोदी जी ये दिखा रहा है कि कितना एंटी हिंदू है। This is continuously what Uddhav Sena was saying, which other people connected to, Supriya Sule, Uddhav Thackeray, सबका कहना है। आदित्य ठाकरे आगे जाके बोल रहा कि मोदी जी डर गए, 2 मीट हम लोग ने किया, मोदी जी इतने डर गए कि एलपीजी का कीमत उन्होंने कम कर दिया, अब तीसरा मीट के बाद बारे में देख। हाउ डू यू सी प्रदीप जी, आप इसको कैसे देखते हो? नहीं, पहली बात तो ये सच है कि इंडिया, ये जो नाम दिया यही उन्होंने डर के मारे दिया है कि मोदी जी देश के बारे में बात करते, देश के बारे में सोचते, देश के लिए जीते हैं। और अभी इनको लगा कि कुछ तो भारत का नाम लेना चाहिए, इंडिया का नाम लेना चाहिए, लेकिन दे आर मिसयूजिंग द इंडिया नेम इटसेल्फ। इसलिए वो INDIA, ये कुनबा जो है ना इंडिया वाला, तो ये तो पहले से डरा हुआ है। डर के मारे इन्होंने ये बैठक करना शुरू किया। पहले बैठक में कुछ नहीं हुआ, अगली बैठक की तारीख तय हुई। ये बैठक में उन्होंने बोला कि लोगो तय होगा, ये बैठक में एजेंडा तय होगा, सबसे ज़्यादा कन्वेनर तय होगा, लेकिन कुछ तो हुआ नहीं। फिर बोलेंगे कि 14 लोगों की कमेटी बनी और वो आगे काम करेगी। कैसे काम करेगी? बैठक खत्म होने के बाद में राहुल गांधी के उपस्थिति में कांग्रेस की एक मीटिंग अभी चल रही होगी या समाप्त हुई होगी तिलक भवन में महाराष्ट्र के। वहां पर राहुल गांधी जी क्या बोले कि अंग्रेज आए और कांग्रेस पार्टी खत्म नहीं कर सके और ये मोदी कैसे करेगा, ये उनका स्टेटमेंट है। अरे भाई, थोड़ा सोचो कि कांग्रेस पार्टी का फाउंडेशन किसने किया? स्थापना ही एलन ह्यूम ने किया। अंग्रेज ने स्थापना की हुई पार्टी आपकी है, वो थोड़ी कांग्रेस भारत करने के लिए आए थे, वो तो काम मोदी कर रहे हैं। और आपको आपके पार्टी के बारे में भी जानकारी नहीं है और चले बनने प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री बनने के लिए, ये तो होगा नहीं। तो ये सारे उनके जो अपने अपने सपनों में जो जी रहे हैं ना सभी पार्टियों, उनको जीने दीजिए और उनको ऐसे ही बैठक के ऊपर बैठक करते रहिए। कुछ होने वाला तो है नहीं ना। प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट है, उनको ये ग्रुप का कन्वेनर भी नहीं मिल रहा है, तो बोलेंगे क्या उसके ऊपर? बोलकर वक्त अपना बर्बाद करने जैसा है। लेकिन प्रदीप पेशकर जी, यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि इंडिया अलायंस की वजह से भारतीय जनता पार्टी को घबराहट हो गई है, जिसकी वजह से एक स्पेशल सेशन बुलाया गया पार्लियामेंट का,
जिसके अंदर वन नेशन वन इलेक्शन का भी शायद डिस्कशन होगा। अभी एजेंडा उसका तैयार नहीं है सर, वी डोंट नो कि एजेंडा क्या है। जो प्रहलाद जोशी जी ने ट्वीट किया है, हमारे जो यूनियन पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट अफेयर्स मिनिस्टर्स हैं, उन्होंने तो ये कहा है कि सिर्फ अमृतकाल के ऊपर इसमें बातचीत होगी। तो ये कहाँ तक सच है कि वन नेशन वन इलेक्शन इज अ रिएक्शन टू इंडिया मीटिंग? प्रदीप पेशकर साहब, नहीं ये तो ऐसा है ना कि आज बैठक में कुछ बोलने के लिए था नहीं, और ये न्यूज़ ऊपर से आ गया दिल्ली से कि नया मतलब स्पेशल सेशन होने वाला है। वो स्पेशल सेशन इसके लिए होगा तो वो आगे आपने को मालूम पड़ेगा, ये तो हमें पता नहीं है आज के डेट में। लेकिन जो खबरें आ रही है कि वन नेशन वन इलेक्शन, ये तो आज के बाद है नहीं। प्रधानमंत्री जी जब गुजरात के मुख्यमंत्री रहा करते थे तब से वो बोल रहे हैं कि हमारा प्रधानमंत्री जी का एजेंडा ही वही है, विजन वही है कि अपने जो टैक्स पेयर्स है भारत के, इंडिया के टैक्स पेयर का पैसा जाया ना हो, हमारे मशीनरी पे ज़्यादा लोड ना आए, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन, और साल में एक ही बार दो तीन महीने में इलेक्शन का उत्सव करो, ये मोदी जी के वाक्य है, फिर पूरे देश का काम करो पूरे बचे हुए चार साल आठ महीने, चार साल दस महीने, तो इतना सारा प्लेन काम है, इसके लिए इनको घबराने की जरूरत है नहीं। लेकिन मुसीबत ये है कि इनकी पार्टी है ना बैंड बैंड बजा के जैसे है, हम लोग शादी में बैंड लगाते हैं ना जी। वो सवेरे एक जगह बैंड बजाती है, दूसरे दोपहर में दूसरे शादी में बैंड बजाती है, तीसरे दिन दूसरे शाम को तीसरे शादी में बैंड बजाती है। इनके पास तो पूरे लोग भी नहीं है, वोटर तो नहीं है, इनको यही करना है। एक साथ इलेक्शन होंगे तो वो कहाँ कहाँ बैंड बजाने जाएंगे, तो इनकी प्रॉब्लम ये होगी। लेकिन कृष्णा साहब, राहुल गांधी जी ने जो आपने तिलक भवन की मीटिंग की बात कही उसमें यह भी कहा है कि आज जो मीटिंग हुई है जिन पार्टीज की, 26 के करीब पार्टीज हैं, उनका जो 2019 के हिसाब से अगर वोट शेयर देखा जाए तो वो 60% के ऊपर है, और उन्होंने ये कहा है अब हम लोग इकट्ठे आ गए हैं तो अब भारतीय जनता पार्टी और उनके अलाइज का जीतना बिल्कुल नामुमकिन है क्योंकि 60% वोट शेयर हमारे पास है, ऐसा राहुल गांधी जी का कहना है। सर बताएं, ऐसा है, इनको हिस्ट्री के बारे में जानकारी नहीं, मुझे लगता था मैथमेटिक्स तो पढ़े होंगे, लेकिन मैथ भी नहीं पढ़े हैं ये अभी मालूम पड़ता है। कांग्रेस को 60% रहते तो आज वो सत्ता में रहते, कांग्रेस में है नहीं, लेकिन बाकी सब अगर मिलके अगर देखा जाए तो लास्ट टाइम शिवसेना का वो गिनेंगे तो शिवसेना का वोट तो हमारा वोट है उसमें, वो कहाँ से छोड़ दिया। नीतीश कुमार जी का भी वैसा ही है, आप हर जगह पर ये देखिए, पहले जो भारतीय जनता पार्टी के अलायंस में जो थे इनके वोट तो भाजपा के कार्यकर्ता के वोट है भाई, हमने दिए है, हमारा वोट निकाल दो बचेगा क्या। तो ये परसेंट की परसेंट का जो है ना, अभी बिल्कुल चुनाव आएगा तो उसमें बिल्कुल समझ में आ जाएगा। लेकिन पेशकर साहब, यहाँ पे उद्धव ठाकरे जी तो ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी शिवसेना की उंगली पकड़ करके आगे आई है, जो असल में वोट जो बीजेपी का है महाराष्ट्र में, वो असल में वोट जो है वो तो शिवसेना का है, ऐसा उनका कहना है। ऐसा है, आज तक वो 100 का आंकड़ा पार नहीं कर पाए जी कहीं पर भी। हमारा स्ट्राइक रेट देखिए, हमने कितने 150 के कम कॉन्टेस्ट करके 106 हम जीते और वो 54 पे अटक गए। ये थोड़ा सोचने वाली बात है ना, कि सिर्फ बोलने से नहीं बनता है। उद्धव ठाकरे जी का काम क्या है, सिर्फ बोलो बोलो और बोलो, काम तो कुछ करना है नहीं। And I think Pradeep ji, the BJP won, I think 124 or was it 122 in 2014, 2014 में आप अकेले लड़े थे, 122, 122 सीटें आपने जीती थी उस वक्त भी, और जो आप अकेले लड़े थे, both of you fought separately, आप अकेले लड़े थे, और नहीं ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, आज तक कभी भी ना कांग्रेस पार्टी जब से एनसीपी बनी है, मतलब जब से एनसीपी बनी है 1999 से, किसी के भी नंबर ऑफ सीट्स 100 के ऊपर नहीं गए हैं, वो सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी की गए हैं 2014 में भी और 2019 में भी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सर आज का जो इंसिडेंट हुआ उसके बारे में भी मैं चाहूँगा जरा आप बात करें, क्योंकि जो भी ऑपोजिशन है वो जालना का इंसिडेंट लेकर के जो लाठीचार्ज हुआ है मराठा उपोषण और मराठा एजिटेशन को लेकर के,
तो भले वो सुप्रिया सुले हों, भले वो हमारे नाना पटोले हों, भले वो शरद पवार जी हों, सब लोगों ने ये कहा है कि ये दर्शाता है कि ये बड़ी जुल्मी सरकार है और ये मराठाओं का ये के साथ धोखाधड़ी है वगैरह वगैरह वगैरह। इसके बारे में कुछ बोलेंगे सर? पेशकर साहब, नहीं ऐसा है, शरद पवार जी की पूरी राजनीति जो है ना वो जाति व्यवस्था के इर्द गिर्द घूमी हुई है। जाति के आगे उनको कुछ दिखता ही नहीं है, इतने बड़े नेता है, हम उन पर बोलना नहीं चाहते थे, लेकिन हर बात जात के ऊपर लेना है। कितने साल सत्ता में थे, क्यों नहीं मराठा आरक्षण दिया? आप तो मसीहा है ना, नेता है, लेकिन आपके घर के लोगों के साथ पूरी पार्टी निकलकर भाजपा के साथ में आ गई। वो क्यों आ गई, वो क्यों आ गई, उसका पहले जवाब देना चाहिए, फिर बोलेंगे जो जुल्मी सरकार है। आपके घर के लोग ही मोदी जी को एडमायर कर रहे हैं, फिर बोलने का कि आप बोल सकते हैं कि जुल्मी सरकार है, तो ऐसा है ना, बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है। और यही उकसाएंगे लोगों को, यही मोर्चा निकालने के लिए लगाएंगे, फिर वही उसमें बवाल करेंगे। ये भी शक पैदा करता है सारी चीज़ें, क्योंकि पिछले टाइम जब देवेंद्र जी मुख्यमंत्री थे तब कितने शांति से मराठा मोर्चा निकले थे, हमारे मराठा बांधवों ने इतनी अच्छी तरीके से डिसिप्लिन का एक आदर्श उदाहरण पेश किया है कि लाखों लोग थे लेकिन कहीं भी कुछ भी नहीं हुआ, तो इनके लिए उनका अभिनंदन करना चाहिए। उनके मन में कुछ नहीं है, वो डिमांड जो कर रहे हैं वो सही है, लेकिन कोर्ट का चक्कर है, लॉ कमीशन का है, मतलब जो टोटल। तो इस बार क्या हुआ है पेशकर साहब? आपने जो बात कही है वही प्रदीप जी और मैं, एडवोकेट प्रदीप नांदिया साहब और मैं वही डिस्कस कर रहे थे अभी, कि अभी तक जो भी मराठा एजिटेशन हुआ है, जो भी मराठा आंदोलन हुआ है, वो बहुत अनुशासित रहा है, उन्होंने आज तक कभी कानून अपने हाथ में नहीं लिया। तो ये जलना में क्या हो गया, क्या व्हाट कुड हैव ट्रिगर्ड दिस सर? नहीं वो ये तो जान के किया गया है, क्या हुआ है? नहीं पूरी जानकारी तो आई नहीं है जी, लेकिन उसके पीछे तो बिल्कुल पुलिस इंक्वायरी करेगी और अच्छी तरह से इंक्वायरी करके उसमें पता चलेगा कि उसके पीछे कल्प्रिट कौन है। तो ये किसी को बदनाम करने के लिए सिर्फ ऐसा कोई करेगा तो पुलिस अपनी काम करेगी जरूर, ये तो नहीं हो सकता। शरद पवार जी ने आज बोला कि हम गलत रास्ता नहीं अपनाएंगे, हम गलत रास्ता से जाएंगे नहीं अपनाएंगे, जो दूर गए हैं उनको वापस लेके आएंगे, नहीं तो उन्हें जो, तो ये शरद पवार जी का आप कैसे इस चीज को आप यू नो व्हाट इज योर एनालिसिस कि व्हाट डज ही मीन बाय सेइंग दैट? क्या वो ये चाहते हैं, उनको लग रहा है कि अजित पवार गुड, छगन भुजबल गुड, वालसे पाटिल सब वापस आएंगे, क्या उनको लगता है कि वो यू नो छोटी सी गलती है चले गए? हाउ डू यू सी हिज एनालिसिस? बिकॉज शरद पवार जी ऐसे कभी भी कुछ बयान ऐसे जब करते हैं सोच समझ कर करते हैं, तो डू यू सी अगेन एनीथिंग चांसेस ऑफ अजित पवार, छगन भुजबल, दिलीप वालसे पाटिल और जितने सुनंदर सब लोग वापस जाने का कुछ आपको लग रहा है? हाउ डू यू सी प्रदीप जी? नहीं ऐसा है, हमारे नेता जो आदरणीय देवेंद्र जी है उन्होंने बिल्कुल ये बताया था कि राष्ट्रवादी कांग्रेस के साथ में हमारी पॉलिटिकल अलायंस है, तो पॉलिटिकल अलायंस है इसका मतलब एकदम सही है कि उनको मोदी जी के साथ में आना है। उनको अभी लगा शरद पवार अपने अजित पवार जी को और सभी नेताओं को कि अभी मोदी जी के काम को बढ़ावा देना चाहिए और सही डायरेक्शन में देश चल रहा है, इसलिए वो इसमें आ गए। अभी ऐसा है शरद पवार जी बोलेंगे और डाउट पैदा करेंगे, इनकी पूरी राजनीति जो है ना वो अविश्वास से भरी है, तो विश्वसनीयता का अभाव है, तो कोई उन पर भरोसा नहीं करेगा। अभी घर के लोग ही नहीं भरोसा कर रहे तो बाहर के छोड़ो, बाहर के तो बात ही नहीं है, तो मुझे नहीं लगता है कि कोई उनके पास फिर से चला जाएगा। हो सकता है कि पवार साहब ही उसमें आ जाए। यू नो राहुल गांधी जी आज जो कहा, उन्होंने कहा राहुल गांधी वही स्ट्रेस वापस कर रहे थे कि कांग्रेस को पार्लियामेंट में म्यूट कर देते हैं, राहुल गांधी जी को पार्लियामेंट में बोलने नहीं थे, बीच में कुछ आवाज उठाए थे उनको भारी कर दिया, घर से बेघर कर दिया, हर चीज कर दिया, अब लड़के वो वापस आ गए, बोले कि मोदी जी डर गए, हमारे जो जोड़ो यात्रा है उसे मोदी जी बीजेपी आरएसएस डर गए, दैट इज राहुल गांधी जी का आज का स्टेटमेंट है। तो उनका है कि लगातार जन कल्याण स्कीम्स, जैसे उन्होंने कहा कि अभी मध्य प्रदेश में 11 वचन, कर्नाटक में उनका जो 5 वचन थे वो शायद सक्सेसफुल हो गए, बीजेपी को हारना पड़ा वहां पर,
और जो 40% भ्रष्ट सरकार का जो चार्ज लगाया था बोम्बई सरकार पे, आई थिंक द पीपल बिलीव्ड इट. प्रदीप जी, द सेम थिंग इज हैपनिंग इन मध्य प्रदेश, 50% चार्ज ऑफ करप्शन, 50%. और आपने इन रिटर्न सब जगह प्रियंका गांधी के खिलाफ FIR हर जिले में कर दिया है. तो हाउ डू यू सी इट, क्या जन कल्याण स्कीम्स आर रियली वर्किंग एंड द करप्शन जो बार बार आप पे लग रहा है, आलोचना किया जा रहा है, इज इट स्टिकिंग? हाउ डू यू सी इट प्रदीप जी? नहीं, ऐसा नहीं है. कर्नाटका में कहां हम कम पड़े उसका एनालिसिस अभी तक तो पार्टी ने कर लिया है. उसी प्रकार से मध्य प्रदेश में होगा ये कहना ठीक नहीं है. मध्य प्रदेश में मामा जी की सरकार एकदम पक्की है और आज तक जो सोशल डेवलपमेंट के कदम उठाए हैं वो कदम इतने अच्छे हैं कि सारी जनता बोलती है कि मामा जी की सरकार रिपीट होगी. तो ये चीज़ है ना कि पॉलिटिक्स के लिए तो कुछ भी बोलेंगे, ये तो बिल्कुल हमारा अधिकार है उनका बोलने का, तो राहुल जी ये बोलेंगे जरूर. लेकिन ऐसा कहीं से भी लगता नहीं है कि मध्य प्रदेश की सरकार में कर्नाटक जैसा हो जाएगा. लेकिन यहाँ पर प्रदीप पेशकर जी, जो अभी जो सी वोटर का जो सर्वे आया है जो दिखा रहा है कि नरेंद्र मोदी जी वापस आएंगे 2024 में एज प्राइम मिनिस्टर, जी वो तो हम लोग भी कह रहे हैं काफी देर से. लेकिन मध्य प्रदेश के बारे में अगर हम लोग बात करें तो उसमें ये लिखा है कि मध्य प्रदेश की जो राज्य सरकार है उसमें शायद बीजेपी की सरकार हार जाए, ये कहा गया है. तो वहां पर ये एक फीलिंग, मतलब एक फीलिंग चल रही है आज तक, है ना? बिल्कुल फीलिंग ऐसा है. थोड़ा हम राजनीति, आज तक भारत में राजनीति और उसका प्रचार कैसे हुआ, सब इमोशनल चीजों पे. तो इमोशनल चीजें बोल के ही लोगों को बोला गया. लेकिन हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि अभी हमारी यंग जनरेशन है, दे वांट प्रूफ, हर चीज का प्रूफ लगते हैं. हर एक के हाथ में गूगल है, वो गूगल करके देखता है सच्चाई क्या गलत है. तो कितने भी बोलने दो लेकिन जमीन पर जो स्थिति दिखती है वो चीजें इनकी प्रचार में आएगी नहीं, क्योंकि पूरा डेवलपमेंट दिखता है लोगों को, उसकी अनुभूति होती है. और हमारी जो यंग पॉपुलेशन है वो पूरी तरीके से मोदी जी के साथ में. वो दुरुस्त बात है सर, वो उसमें तो कोई दो राय नहीं है अभी. लेकिन प्रदीप पेशकर साहब, मैं मध्य प्रदेश की स्पेसिफिकली बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट हैं. पिछली बार लोकसभा में राजस्थान भी आएगा इस बार. सर राजस्थान क्यों आएगा, वो वहां का ट्रेंड ही ऐसा है, बिल्कुल हर 5 साल वो बदल देते हैं जी. और लेकिन कांग्रेस इस बार बोल रही है कि वो ट्रेंड टूटेगा, कि वो परंपरा जो है इस बार टूटेगी, ऐसा बोल रहे हैं. देखते हैं ना, बिल्कुल पास में है अभी. प्रदीप जी, एक सेकंड, जो मध्य प्रदेश की मैं बात कर रहा था, दिल्ली में ये बहुत जबरदस्त खबर चल रही थी हर अखबार में, स्पेशली हिंदी के अखबारों में, और मध्य प्रदेश के भी जो अखबार हैं अपने, जो बहुत लार्जेस्ट सेलिंग अखबार वहां पे दैनिक जागरण है, और तो छोड़िए यूपी का जो अमर उजाला है उसमें भी ये बात चली, पंजाब केसरी में भी चली, नवभारत ने शायद ये नहीं कैरी की थी, लेकिन बाकी सब ने एक खबर कैरी करी थी कि भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व है वो देख रहा है कि शिवराज सिंह चौहान साहब को बदला जाए. ये 3 महीने पहले की खबर है, उसके बाद ये तय हो गया कि बदलना नहीं चाहिए. क्या इसमें बात सच है कि शिवराज सिंह चौहान साहब क्योंकि इतनी बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं इसलिए शायद वहां के लोग जो हैं वो बोर हो चुके हैं उनसे, क्या ऐसा है? नहीं, ऐसा तो बोर होना तो बिल्कुल नहीं है जी. लेकिन हमारी पार्टी की एक प्रक्रिया है, सेंट्रल कमेटी जो है, पार्लियामेंट्री कमेटी जी, वो सब डिसाइड करती है. पार्टी के वरिष्ठ नेता वो तय करते हैं. बदलने का निर्णय भी होता है तो वो सबसे पहले मतलब जो जिस प्रकार से निर्णय प्रक्रिया है उसमें ना शिवराज जी को कुछ लगेगा ना किसी को, हमारे कार्यकर्ताओं को कुछ लगेगा. अगर कंटिन्यू रखना है तो वो मेरिट पे है, इतने साल कंटिन्यू रहे वो तो सिर्फ उनके मेरिट पे है ना. लेकिन क्योंकि आपने बात करी, मैं आप ही की बात पर आ रहा हूँ, क्योंकि आपने बात करी जो यंग लोग हैं, यंगर जनरेशन जो है, आपने कहा कि वो मोदी जी को बहुत लाइक करती है और इसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़ा एडवांटेज मिलता है पॉलिटिकली. तो यंगर जनरेशन जो है क्या वो शिवराज सिंह चौहान जी से ऊब गई है, ये जानना चाह रहा हूँ आपसे. नहीं, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता से लेके
वोटर ले लो या नेता ले लो, व्यक्ति केंद्रित काम ही नहीं करते हैं। शिवराज जी से उठने की बात ही नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी का सामूहिक निर्णय प्रक्रिया से जो नेतृत्व करेगा उसके पीछे सब लोग रहेंगे, और जो निर्णय प्रक्रिया में से नेता उभर कर आएगा उसके साथ में सब रहेंगे, उसमें व्यक्ति केंद्रित है ही नहीं। कहने का मतलब ये हुआ कि कर्नाटक में जो आपने गलती करी, बीएस येडियुरप्पा साहब को साइडलाइन करके, वो आप मध्य प्रदेश में नहीं करने वाले, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अगर येडियुरप्पा साहब आपके मुख्यमंत्री होते तो आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार वहां पर होती, कोई उसको हाथ नहीं लगा सकता था। नहीं नहीं नहीं, ये मैं बोल रहा हूँ, आगे आपकी मर्जी। ऐसा नहीं, नहीं आपकी मर्जी नहीं, ऐसा कंक्लूजन निकालना ठीक नहीं है जी। व्यक्ति के ऊपर अगर चलना है तो हमारी बेसिक विचारधारा है परिवारवादी पार्टी को समाप्त करना चाहिए, ये बेसिक विचारधारा है। तो वो भारतीय जनता पार्टी में भी वैसा ही सोचने लगेंगे तो गलत है। प्रदीप जी एक है कि अमित शाह जी ने रिसेंटली मध्य प्रदेश में कांग्रेस को चैलेंज किया कि आपने 50 साल में क्या किया उसका रिपोर्ट दिखा दो, और बीजेपी का रिपोर्ट कार्ड मोदी जी ने पूरे दिखा दिया है, सर्जिकल स्ट्राइक वाला कुछ नहीं। मैं आपको बता दूं तो ये मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने बोले कि आप क्या बोल रहे हो कि वो फिर पढ़ के बहुत बड़ा लिस्ट बनाया, भिलाई स्टील प्लांट किसने बनाया, इंदिरा सागर डैम किसने बनाया, आई एम इंदौर किसने बनाया, आई एम एम्स भोपाल किसने बनाया, मौलाना, तो उन्होंने बड़ा लिस्ट गिनाना शुरू कर दिया मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने। तो सर ये रिपोर्ट कार्ड वाला चक्कर क्या है, कौन लोग किसको विश्वास करे? नहीं ऐसा है, खड़गे जी ने ये बोलना चाहिए कि जहां सरकार उनकी अभी है, राजस्थान में क्या किया, कर्नाटक में क्या कर रहे हो, अभी ये 5 साल में क्या किया, ये बोलना चाहिए, ना कि पिछले 70 साल का रिकॉर्ड निकाल के क्या करेंगे। अमित भाई ने जो बताया वो इस 9 साल में क्या किया मोदी जी ने ये बताया, शासन काल में अभी क्या किया। खड़गे जी पिछला गिनाएंगे, वो तो इकोसिस्टम है, कुछ ना कुछ बनते गया। भिलाई स्टील प्लांट बना मतलब क्या पूरा मध्य प्रदेश का कल्याण हो गया? ऐसा नहीं है। जनता तक पहुंचने के लिए जो भी कदम उठाए तो भारतीय जनता पार्टी का जो अंत्योदय का विचार है उस हिसाब से, उस योजनाओं के साथ में आखिरी गरीब व्यक्ति का कल्याण करने की बात करी है। और मामा जी की सरकार 3 बार रिपीट हो गई, इसका मतलब यही है कि लोगों के मन में जो है आशा आकांक्षा जो है उसको पूरा करने वाली ये सरकार। प्रदीप जी अभी तक राहुल गांधी जी का जवाब, राहुल गांधी जी का कहना है कि ढंग से बीजेपी कर नहीं पाया, 2 करोड़ जॉब्स जो मोदी साहब ने बोला था हर साल आई विल जनरेट 2 करोड़ जॉब्स, दैट इज राहुल गांधी चार्ज अगेंस्ट यू 15 लाख का जुमला फार्मर्स डबल इनकम, तो ये अनएम्प्लॉयमेंट, तो ये कैसे इन्फ्लेशन? अभी तो लोग भी बोर हो गए इनका 15 लाख 15 लाख सुनकर, लोगों को भी पता चल गया कि ये बंकस है, ये इसमें कुछ दम नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट की चीज़ मैं जरूर एड्रेस करना चाहूँगा, मैं जॉब क्रिएट करूँगा ये जब मोदी जी ने कहा है तो उसका इनको जो कांग्रेस का जो स्टाइल है ना वो रेवड़ियाँ बांटने जैसा स्टाइल है कि हम इधर आ जाओ ये दे देंगे, चॉकलेट देंगे, रेवड़ी देंगे, लेकिन मोदी जी जॉब देने की बात करते हैं, आपको आत्मनिर्भर बनाने की बात करते हैं। कल की उदाहरण है, 2 दिन पहले आईटी सेक्टर के हार्डवेयर के लिए मैन्युफैक्चरिंग का पीएलआई स्कीम में कितने लोगों ने, कितने कंपनियों ने एप्लीकेशन किया, 32 टॉप मल्टीनेशनल कंपनीज हैव अप्लाइड फॉर द गेटिंग पीएलआई स्कीम फॉर आईटी हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग। कम से कम उसमें 10 लाख से ऊपर पूरा मिला के 10 लाख से ऊपर जॉब क्रिएशन हो जाएगा, ये तो कल की बात है। आज से पहले 9 साल में कितने पीआईएल स्कीम में कितने सेक्टर के, 13 सेक्टर के लोगों ने 13 सेक्टर में पीएलआई स्कीम डिक्लेयर की है, ये 13 सेक्टर के कितने कंपनियों को मिली है वो तो पोर्टल पे है। हर कंपनी में एम्प्लॉयमेंट बढ़ी है, हर कंपनी के लिए रोजगार के अवसर बढ़े हैं। तो मुझे लगता है कि हम लोगों को इसको गिनाना चाहिए, ना कि गवर्नमेंट जॉब्स के ऊपर मोदी जी ने बोला है कि सिर्फ गवर्नमेंट के जॉब देंगे। 3 दिन पहले 51,000 लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर मोदी जी ने दिया है, उसके पहले 75,000 यूथ को अपॉइंटमेंट लेटर दिया है। ये सब गिनने के लिए इनको थोड़ा समय निकालना पड़ेगा राहुल गांधी जी को, और सच बात
सच बात देखनी पड़ेगी, पढ़नी पड़ेगी, कड़वी है उनके लिए लेकिन पढ़नी पड़ेगी। 32 मल्टीनेशनल कंपनीज हैव अप्लाइड फॉर द पीएलआई स्कीम। ये तो मैं सिर्फ एक सेक्टर की बात कर रहा हूँ और दो दिन पहले की बात कर रहा हूँ। अगर आप देखा जाएंगे डिफेंस में, तो आत्मनिर्भर डिफेंस में जो चल रहा है वो मिरेकल है, मिरेकल। आपने पहले जब चर्चा शुरू हुई अपने, तबने वही बोला ये चमत्कार लग रहा है कि चंद्रयान और आदित्ययान जो है, उसी प्रकार से डिफेंस में हम आत्मनिर्भर हो रहे हैं। सर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, सर एक्सपोर्ट कर, हाँ एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। हमारे जैसे कार्यकर्ता, हमारे जैसे इंजीनियर्स, हमारे जैसे एमएसएमई के ओनर उसका लाभ ले रहे हैं। नासिक में कम से कम 100 के ऊपर वेंडर्स डिफेंस के हो गए आज तक। आप बोलिए कि कहाँ तक हमारी जो ये नीति है आत्मनिर्भर नीति, तो उसमें फायदा देश का हुआ, उसमें फायदा युवकों का हुआ, उसमें फायदा हमारे इनोवेटर्स का भी हुआ। ये सारी चीज जब गिनेंगे और फैक्ट सबको पता है, इसीलिए इनका चलने दो। ये जो इंडिया अलायंस वगैरह जो है, INDIA, गम इंडिया अलायंस जिसे मोदी जी ने कहा है, वो चलने दो। गवर्नमेंट में जी रहे हैं ऐसे ही जिएंगे, लेकिन युद्ध को हमारे काम मिलेगा ये विश्वास है। लेकिन ये जो आत्मनिर्भरता का जो नारा है, अगर आप हिस्ट्री में जाएं और कांग्रेस की बात सुने, पुराने कांग्रेसियों की बात सुने, अभी की नहीं, तो वो हर एक को यही कहेगा ये आत्मनिर्भरता का नारा जो है सबसे पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था कि इम्पोर्ट बंद कीजिए, सेल्फ सफिशिएंट बनिए, यहाँ पर एक एक चीज़ मैन्युफैक्चर कीजिए, क्योंकि भारत को कभी भी हमें ऐसी स्थिति में नहीं आने देना जहाँ हम किसी और पर निर्भर रहें। सो इन इफेक्ट नरेंद्र मोदी जी इज फॉलोइंग पंडित नेहरू बट इन अ मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट। सर क्या कहेंगे आप इसके बारे में? उसमें ऐसा है कि हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर है उनके बारे में कहना ठीक नहीं है, लेकिन कांग्रेस की विचारधारा की बात करेंगे तो कथनी और करनी में अंतर है इनके। कथनी तो बड़ी जोरदार है लेकिन करनी क्या है? आज तक किसी ने रोका था डिफेंस के मैन्युफैक्चरिंग यहाँ करने के लिए? क्या बोला गया? डिफेंस सीक्रेट है, सीक्रेट है। क्या सीक्रेट है? स्ट्रैटेजी सीक्रेट हो सकती है, टेक्नोलॉजी कहाँ से सीक्रेट रखेंगे आप? आप तो बाहर से ला रहे हो, वो तो सारी दुनिया को बेच रहे हैं, और फिर यहाँ आने के बाद वो सीक्रेट। इनको उसमें वेस्टेड इंटरेस्ट करना है। सर वो बहुत लंबा डिस्कशन हो जाएगा, प्रदीप पेशकर साहब, वो बहुत लंबा डिस्कशन हो जाएगा कि एक बहुत बड़ी लॉबी है वो सिर्फ इंपोर्ट चाहती थी। सर डिफेंस डील में 0.1% इज इक्विवेलेंट टू 1,000 crores, 0.1% कमीशन जिसको मिलती है, 1,000-2,000 crore कमाते थे सर लोग, क्या कर रहे हैं सारे ये सारे लोग बौखला गए ना आज जी। आज जो चल रहा है, आप गांधीनगर जो डिफेंस एक्सपो हुआ उसमें देखिए, 46 कंट्रीज के डिफेंस मिनिस्टर यहाँ आए थे और मोदी जी वॉज पर्सनली एक्सप्लेनिंग देम। बट दैट इज ऑल्सो बिकॉज वी आर द लार्जेस्ट डिफेंस, सर वी आर ऑल्सो द लार्जेस्ट डिफेंस बायर्स एट द मोमेंट। डिफेंस इक्विपमेंट के सबसे बड़े बायर भी हम लोग हैं, मैन्युफैक्चरर भी हम लोग हैं, एक्सपोर्टर भी हम लोग हैं, विच इज एब्सोल्युटली ट्रू, ऑन दैट देयर इज नो डाउट। अभी फॉर्चुनेटली आई एम आल्सो वर्किंग ऑन डिफेंस इंडिजनाइजेशन, वंडरफुल। लेकिन डिफेंस के फाइटर जेट के लिए जो अलायंस जी के साथ में हुआ HAL का जी, उसके वजह से कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे भारत के लिए आ गई। एब्सोल्युटली ट्रू। कॉम्बैट हेलीकॉप्टर हो या फ्लाइट, ये लड़ाओ, दैट डील वाज, दैट डील हैज बीन एंडोर्स्ड ओनली यस्टरडे बाय द US कांग्रेस फ्रॉम व्हाटएवर आई नो, सो व्हिच इज एब्सोल्युटली फैंटास्टिक बाय द वे, बट वी विल टॉक अबाउट दैट व्हेन वी कम बैक टू यू एट सम अदर पॉइंट ऑफ टाइम। बट कांग्रेचुलेशंस, दैट इज अ ग्रेट डील, एस्पेशियली फॉर द नेवल फाइटर जेट वर्जन, एब्सोल्युटली वंडरफुल, रियली एंड ट्रूली, वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग, वी विल टॉक अबाउट दैट एट सम अदर पॉइंट ऑफ टाइम। बट great pleasure having you on the show, sir. Pradeep Peshkar, sir, for the first time you've come on Nation Now, for that we are grateful. Namaskar, sir, aur Vande Mataram. Thank you, namaskar. Vande Mataram, sir. Vande Mataram. Jai Maharashtra. Jai Hind, Jai Maharashtra. Vande Mataram, sir. Right, at the moment, with us.